जानू, आज पार्टी में बहुत मजा आया। अरे वीडियो को पूरा एंड सिस्टर, तक देखो, जरा ये मेरा बहुत बैग मजा आने पकड़ना, वाला है। मैं बस अपना ड्रेस चेंज कर लूं। अरे अरे ये लेकिन लड़की तुम मेरे क्या कर पति रहा के है? सामने अपने कपड़े क्यों उतार रही हो? अरे अरे बहन, भाई मैं बस अपना मोटापा छुपाने के लिए अपना ड्रेस बदल रही हूँ। अरे तुम अपना ड्रेस देख रहा अपने है रूम ना? में भी बदल सकती थी। आगे देखो, कितने सारे लोग खड़े होकर तुमको अरे देख रहे हैं। यार, अरे बहन, इन लोगों का काम ही है दूसरों को इस देखकर लड़की के उनके लिए ऊपर एक लाइक हंसना। एक लेकिन मुझे इन सब्सक्राइब कर सबसे देना कोई फर्क नहीं चैनल पड़ता। को। लेकिन बहन, मुझे लगता है कि तुम ऐसे ही इस ड्रेस को मजेदार वीडियो पहनकर देते पतली रहे। नहीं हो पाओगी। अरे ये क्या, तुम तो सच देखो में कितना पतली अच्छी हो गई। लग अरे रही है। बहन, मुझे भी तुम्हारी तरह पतला होना है। अरे बहन, तुम भी पतली हो अरे जाओगी। भाई लेकिन तुमको इन लोगों से एक काम करना पड़ेगा। अगर इन लोगों ने इस वीडियो को एक लाइक एंड सब्सक्राइब कर दिया तो मैं ये फैट लॉस ड्रेस तुमको फ्री में दे दूंगी। अरे सिस्टर अरे देखो, भाई इन लोगों देखो ने कितनी दिल से अच्छी लाइक लग एंड रही है। सब्सक्राइब कर दिया। अच्छा तो ये लो मेरी तरफ से फैट